लक्ष्मण जी, आज हम आपके लिए लेकर आए प्यार भरी शायरी। तो चलिए लक्ष्मण जी, आपके लिए शायरी स्टार्ट करते हैं। बोतल पे बोतल पीने से क्या फ़ायदा, बोतल पे बोतल पीने से क्या फ़ायदा, रात गुजरेगी तो उतर जाएगी, रात गुजरेगी तो उतर जाएगी, पीना है तो सिर्फ एक बार किसी के बेवफाई पियो, प्यार की कसम उम्र सारी नशे में गुजर जाएगी, प्यार की कसम उम्र सारी नशे में उतर जाएगी।